साथियों को डंडा मार रहे हैं, थप्पड़ मार रहे हैं, मुक्के मार रहे हैं, और दूसरी तरफ सरकार नारी वंदन का ढोंग रच रही है। ये है उत्तर प्रदेश की डबल इंजन की सरकार। क्या हुआ? मेरा गला नहीं सूखेगा, मेरा गला नहीं सूखेगा। मैं सच कहूंगा, और सच ये है कि मजदूर अपना हक मांग रहे थे। आज कोई आगरा से जाके नौकरी कर रहा है, कोई लखनऊ से, कोई बिहार से, कोई कर्नाटक से, कोई महाराष्ट्र से, कोई हरियाणा से, कोई पंजाब से, कोई झारखंड से, बिहार से। आज वो आया था यहाँ कमाने के लिए, आपने उठा के जेल में बंद कर दिया। उसके बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, इलाज की कमी कारण दवाई के लिए तड़प रहे हैं, 4 पैसों के लिए तड़प रहे हैं। आपने आंख बंद कर ली है व्यापारियों को खुश करने के लिए, आप उन पर डंडा चला के उनको जेल में बंद करें। ये है आपका न्याय। आगरा में क्या हुआ? आगरा में क्या हुआ? मैंने पुलिस की बात सुनी। पुलिस के अधिकारियों ने कहा कि कोई उपद्रव नहीं हुआ, कोई अपमान नहीं हुआ, कोई घटना नहीं हुई। पुलिस के अधिकारियों ने कहा तो आप झूठे हो अगर मैं झूठ बोल रहा हूं, लेकिन फिर भी आपने सत्ता के आगे कमजोर पड़ के मुकदमा दर्ज कर दिया। आप सत्ता से कमजोर पड़ गए। ये मेरी वर्दी वाले बहादुर शेरों, मैं आपके लिए पार्लियामेंट में लड़ता हूं कि इंडियन पुलिस एक्ट में बदलाव होना चाहिए। हमारे पुलिस के नौजवानों की 8 घंटे की, भाई बहनों के 8 घंटे की ड्यूटी होनी चाहिए। सप्ताह में 1 दिन छुट्टी मिलनी चाहिए। उनकी वेतन विसंख्या दूर होनी चाहिए। उनको बॉर्डर स्कीम खत्म करके होम डिस्ट्रिक्ट के बराबर में उनको नौकरी करने का अवसर देना चाहिए। मैं तो आपके लिए लड़ रहा हूं, लेकिन आप क्या कर रहे हो? पुलिस को देख के गरीब से गरीब, कमजोर से कमजोर व्यक्ति जिसकी जान को खतरा है, अपने अंदर ताकत भर जाती है शौक की लाट देख के कि मेरा रक्षक खड़ा है। अगर उसी पुलिस से भय पैदा हो जाए तो फिर काहे की न्याय व्यवस्था मेरी बात को सुनिए। प्यारे मेरे साथियों, अभी मुझे बताया गया कि भाई यहाँ की महानगर पालिका ने